العاقبۃ للمتقین الصلاۃ والسلام علی رسولہ سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین اللهم بلغ ثواب هذا الكلام الى جناب المولى سيدنا امجد قرۃ عيوننا راحت روحنا سایہ قلوبنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم الى جناب آل طیبین الطاہرین وآل بیتہ ومسماتہ وعترتہ وعشیرتہ وذریاتہ وازواج مطہراتہ اللهم صل علی محمد وعلى جناب ائمۃ الاطہار وآل انوار والاسرار جناب امام کے بعد طریقہ آل نقشبندی مجددی خصوصاً لا جناب سیدنا مشرنا جناب قیم زمان اللہم بشر لا جناب سائر المسلمین والمسلمات رحمہ اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین اللہم متعنا من فیوزاتہم اللهم اتعنا من فيوزاتهم اللهم اتعنا من فيوزاتهم وهدنا سبيلهم وهدنا سبيلهم وهدنا سبيلهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما يا رب العالمين ہم سب یہاں تیری بارگاہ میں حاضر ہیں تیری حمد اور ثنا کے لیے تیری محبت اور یاد کے لیے تیرے ذکر کے لیے یہی تمنا یہی ارادے لے کر ہمارے احباب اور دوست دور دراز علاقوں میں انٹرنیٹ کے ذریعے وہ بھی اسی تمنا اسی آسرے کو دل میں سجا کر بیٹھے ہیں کہ وہ تیری حمد اور تیری ثنا کریں تیری تعریف کریں تجھے یاد کریں اور تیرا ذکر کریں کیونکہ تو نے وعدہ کیا ہے پروردگار کہ تم جو کوئی بھی ہو تم جیسے بھی ہو جہاں کہیں بھی ہو جس رنگ و نسل سے تیرا تعلق ہے جس طبقہ فکر سے اور جس حیثیت میں بھی ہو امیر ہو غریب ہو یا مسکین ہو جیسے بھی ہو جب بھی تم میرا ذکر کرو گے تو میں تمہیں یاد فرماؤں گا تو اس امید اس آسرے پر ہم یہاں بیٹھے ہیں کہ تو ہمیں یاد فرما رہا ہے تو ہمیں یاد کر رہا ہے اور اس پر یقین ہے اس امید پر ہم سب یہاں حاضر ہیں پروردگار تو ہمارے اس ذکر کو قبول فرما دے اپنی رحمت کے دروازے کھول دے جو تیری سخا ہے تیری عطا ہے جو تیری بخشش ہے اس کا کوئی حد اور کنارہ نہیں بے پایان ہے ہم اپنے خواہشات کے مارے ہوئے ہیں ہم اپنے نفس کے پیچھے چلنے والے طمع اور لالچ حسد اور بغض اور کینہ کے شکار لوگ ہیں اے پروردگار ہم نے اپنے اوپر ظلم کیا ہے اے پروردگار تو جانتا ہے آج تیرے دروازے پر حاضر ہیں امید مغفرت لے کر امید بخشش لے کر حاضر ہیں اے پروردگار ہمارے لیے آسانیاں فرما دے تو بے شک بڑا مہربان ہے تجھ سے بڑا کوئی مہربان نہیں تو دنیا میں بھی رحم فرمانے والا ہے عالم برزخ میں بھی رحم فرمانے والا ہے وہ روز قیامت بھی رحم فرمانے والا ہے اے پروردگار تجھے کسی کی ضرورت نہیں ہم تیرے محتاج ہیں ہم تیرے فقیر ہیں ہمارے پاس تیرے سوا اور کوئی آسرا نہیں کوئی امید نہیں ہماری امیدیں بڑی ہو گئی ہیں ہمارے آسرے بڑے ہو گئے ہیں توقعات بڑھ گئی ہیں اس لیے کہ تو سب سے بڑا ہے اور تیری جتنی عظمت ہے ہماری امیدیں بھی اتنی زیادہ ہیں اے پروردگار ہم بھٹکے ہوئے لوگ ہیں تجھ سے فرمائشیں کرتے ہیں کہ یہ کر دے وہ کر دے
ये उम्मीद पूरी कर, वो आसरा हमारा पूरा कर। ए परवरदिगार, हम बेइल्म हैं, तेरी पहचान नहीं रखते, तुझे जानना चाहते हैं, तेरी कुर्बत को पाना चाहते हैं, तेरी पहचान हासिल करना चाहते हैं। हमारी दुआएं भी हमारे मकासिद से भरी हुई है। वो मकासिद हमारे कैसे मकासिद हैं, जिसमें भलाई है या नहीं, जिसमें हमारे लिए बेहतरी है या नहीं, वो भी हम नहीं जानते, फिर भी तुझसे मांग लेते हैं। ए परवरदिगार, हमारे नाकिस दुआओं को अपनी तरफ से जो हमारे लिए बेहतर है वो अता की सूरत में मुकम्मल कर दे। ए परवरदिगार, हम मुसलमान तो हैं लेकिन नाम के मुसलमान हैं, ये भी सिर्फ ज़ुबानी कलामी नहीं, हकीकत है। परवरदिगार, हमारे अंदर वो कबूलियत आई नहीं, तस्लीम और रज़ा का जज्बा पैदा हुआ नहीं। ए परवरदिगार, जो तुझे जान गए उन्होंने इस चीज़ पर इक्तफा की कि तू हमें अपना बना ले, अपना दोस्त बना ले, अपने करीब कर ले, फिर जो चाहे तू हमारे साथ कर दे, हमें कबूल है। लेकिन ए परवरदिगार, वो तो तेरे कामिल बंदे थे, हम तो मकर और अयारी से काम लेते हैं। काश कि ये ऐसी मोहब्बत पैदा हो कि हमारे दिल की आवाज़ बन जाए कि रब हमें अपना ले, अपना दोस्त बना ले। अपना बना ले, अपने करीब कर ले, फिर जो तू चाहे कर ले। बेशक तेरा काम आजमाना भी है, तो आजमाता भी है, और हमें आजमाइशों में मत डाल, क्योंकि हम कमज़ोर हैं। आज हमारे भाई, हम लोग इस बारिश की सूरत हाल में जानी माली अमला के नुकसानात और कसम पुरसी के आलम में हमारे भाई, हमारे दोस्त मौजूद हैं। ए परवरदिगार, उनके हौसले बुलंद कर दे, उनकी हिम्मत बुलंद कर दे, उनके लिए रास्ते खोल दे। जो हम यहाँ मौजूद हैं, हमें तौफीक दे कि जो हमसे हो सके, जो हमारे अंदर इस्तेआत है, हम उनकी मदद कर सके। ए परवरदिगार, तू अपने करम और रहम की नज़र फरमा दे, जो बीमार है उनको शफा अता फरमा, जो मुश्किलात का शिकार है उनको आसानी अता फरमा। हम तुझी से ही मांग रहे हैं और तेरी ही बंदगी करते हैं, उसमें इखलास गोक है या नहीं वो तू जानता है। अगरचे हमारे खराबियां, हम अपनी खराबियां देखने की कोशिश नहीं करते, वो तो बेशुमार हैं, बेहिसाब है। इबादतें भी हमारी जैसी हैं, वो भी तू जानता है, वो दिखावे की इबादतें हो सकती हैं। ए परवरदिगार, इखलास की दौलत अता फरमा दे। हम तुझी से मदद चाहते हैं और तुझसे ही दुआएं मांग रहे हैं। ए परवरदिगार, हमें वो हौसला और हिम्मत दे कि हम सीधे रास्ते पर चले। ए परवरदिगार, कैसे भी इम्तिहानात आएँ, कैसी भी मुश्किलातें आएँ, कैसी भी तकालीफ आएँ, कितने भी मसाइब के पहाड़ टूट पड़े, लेकिन परवरदिगार, हम सिरात मुस्तकीम को न छोड़ें, जो कामयाबी का रास्ता है, जो भलाई का रास्ता है। इफरात व तफरीत के शिकार न हो। ए परवरदिगार, हमें हिम्मत हौसला अता कर। बेशक तू उनसे प्यार करता है जिनके हौसले बड़े होते, लेकिन उम्मीद लेकर हम भी खड़े हैं, वो कमज़ोर हैं, नातवान। लेकिन उम्मीद लेकर तेरे दर पर खड़े, हमें भी कुछ अता कर दे।
दादे दिल अता कर दे, अपनी मोहब्बत अता कर दे। हमारे आका व मौला हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो प्यारी ज़िंदगी, उसके मुताबिक हमारी ज़िंदगी हो। जो आपकी हिदायत, तालीमात और दुआएं हैं परवरदिगार, उसके मुताबिक हमारी ज़िंदगी हो। ये परवरदिगार पाकिस्तान, दीगर इस आलम इस्लाम, कश्मीर, फ़लस्तीन के हमारे भाई जहाँ जहाँ बसते हैं उनके लिए आसानियाँ फरमा। ए परवरदिगार, सब इंसानियत पर रहम की नज़र फरमाते। सब की जा जितने भी इंसान हैं उनकी जो मुश्किलात हैं उनको आसान कर दे। ए परवरदिगार, उनको बरकतें भलाइयाँ अता कर। हमारे मुल्क में इस्तेकाम अता फरमा। ए परवरदिगार, हमें अपने मुल्क को एक नेमत और तेरा तोहफा। ज़ुबानी कलामी तो हम कहते रहे लेकिन उसको समझा नहीं। इस मुल्क को हम कदर की निगाह से देखें, इसकी इसमें हम बेहतरी लाने की कोशिश करें। हम अपने घर में बेहतरी लाएं, अपने अंदर बेहतरी लाएं। ये परवरदिगार, ये दुआएं भी तू जानता है कैसी हैं और सब हम जानते हैं कैसी हैं। गो कि ये एक रिवायती तरीका ही है लेकिन फिर भी हम तेरे दर पर खड़े हैं, तुझसे ही चाह रहे। जो जमायत इस्लाम मुस्लिमीन के हबाब हैं उनको हिम्मत हौसला दे के इस मुश्किलात में जो हमारे भाई पड़े हुए हैं उनकी मदद करें, आगे बढ़ें। इस जमायत इस्लाम मुस्लिमीन के फुकरा हम सबको हिम्मत दे के हम आगे बढ़ कर उनकी मुआवनत करें, उनकी मदद करें और उनको भी हिम्मत दे के वो अपने बलबूते पर खड़े होने की कोशिश करें और तुझ पर तवक्कुल करें, वो तुझ पर भरोसा करें और मेहनत करें। ये परवरदिगार, जिन्होंने ये प्रोग्राम मुनाकिद करने के लिए रात दिन कोशिश की है उनके लिए भी आसानियां फरमा, उनको बरकत अता फरमा। हमारे मुर्शिद कामिल जिनकी दुआओं की बरकत से आज हम बैठे हैं, उनके दर्जात को बुलंद कर। हमारे मुर्शिद कामिल के अरवाह रूह मुबारक पर रहमत नाजिल फरमा, उनके कब्र मुबारक पर रहमत नाजिल फरमा। हमें मुर्शिद कामिल के तरीके पर चलने की तौफीक अता फरमा, मोहब्बत नस्बत और अदब अता फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, वतुब अलैना इन्नका अंतत तवाबुर रहीम। सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही व नूर अर्शी सैयदना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिही व सहाबिही अजमईन।